traveling or crossing hours of journey, we reached to our final destination, that is Cocoon Resorts in Panghot, उत्तराखंड। तो शाम के लिए हम हो चुके हैं तैयार। शाम को हमारी है बॉनफायर मस्ती एंड पार्टी with our colleagues. So after crossing 3 phases of lockdown, finally we end up to organize such a beautiful party with our office colleagues. So in this party we were 3 groups. One went to Jim Corbett and 2 are here. सो इसमें जो हायरार्की है वो सारी मिक्स्ड है, SVP, VP, सीनियर मैनेजर्स, प्रोसेसर्स, सो ऑल आर देयर। एंड ये इतने अच्छे से ऑर्गेनाइज़ किया कि हम लोग मतलब यहाँ पे भूल ही गए हैं कि एक ऑफिस मीटिंग के लिए आए हैं और हमारी ऑफिशियल ट्रिप है। वी आर एन्जॉइंग लाइक क्रेज़ी और विथ फुल ऑफ मैडनेस, और कुछ चीज़ें जो हमने सीखी यहाँ। तो चलिए आगे मैं दिखाती हूँ कि हमारी पार्टी कहाँ ऑर्गेनाइज़ की है, कैसे ऑर्गेनाइज़ की है, कैसे हमने बॉनफायर के लिए अरेंजमेंट कराई है, और क्या जो ये रिजॉर्ट्स वाले हैं उन्होंने हमारे लिए कैसी अरेंजमेंट्स की है, कैसी लाइटिंग है, कैसा सिटिंग अरेंजमेंट है। सो लेट्स गो। ऊपर से मैं आई थोड़ा नीचे की तरफ, तो थोड़ा अंधेरा है, वो अभी यहाँ ऐसा लग रहा है, बट ये विजिबल था और वॉक करने के लायक था। तो हम यहाँ से नीचे जाएंगे। तो ये आप छोटा सा हट देख रहे हैं, ये रिसेप्शन एरिया है। मैं यहाँ से लूँगी लेफ़्ट, ये देखिए। तो आई एम गोइंग डाउन स्टेयर। आई थिंक वो फ्लोर आ चुका है। तो यहाँ इन्होंने कुछ लाइट्स लगाई हैं और ऑलरेडी यहाँ लोग आकर बैठ चुके हैं। और ये देखिए, ये ऊपर स्टेज टाइप का है और यहाँ डीजे लग चुका है। सो आगे चलते हैं और देखते हैं कि क्या सेशन हुए, हमने कैसे एंजॉय किया। तो यहाँ पे गिटार सेशन भी हुए थे, हमने कुछ गेम्स भी खेले और कुछ इंट्रो भी हुआ। तो वी एंजॉयड अ लॉट इन दिस वे। भली वो पकड़े मेरे सर पे मार दे। मोबाइल होल्डर किए आंखों पे मेन्यू।
गाना क्यों तो इतना डांस करने के बाद लग गई थी भूख, आ गए थे हम खाना खाने। तो खाने में है डिफरेंट टाइप का सैलेड, दाल, रोटी और वेज और नॉन वेज का ऑप्शन था। हालांकि मैंने खाया सिर्फ वेज, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि इतना डांस करने के बाद में भी कुछ हालत ख़राब हो जाए और वॉमिट का इशू हो, तो वेज में थोड़ा सा ही खाया। तो यहाँ मैंने ली दाल, एक रोटी, हरी मिर्च और खीरा, और ये एक सब्ज़ी थी जो थी क्रिस्पी भिंडी की बनी हुई। बहुत ही क्रिस्पी थी, खाने में कर कर आवाज़ आ रही थी, बट टेस्टी थी। और मीठे में था कस्टर्ड जो मैंने लिया था खाना खाने के बाद एंड में। और साथ में पहले मैंने लिए राइस, तो मैंने ली रोटी, दाल और राइस और क्रिस्पी भिंडी। बहुत सारा डांस करने के बाद अब सोने की बारी आई है। हम जा रहे हैं। गुड नाइट। गुड नाइट। Why are you showing your back?